तो हाल ही में भारत के डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ ने भारत के फ्यूचर को लेकर एक बड़ा बयान दिया है कि हम बहुत जल्दी तीसरे एयरक्राफ्ट की शुरुआत कर देंगे, लेकिन हम यहाँ पर 3 पर नहीं रुकेंगे, हम 5-6 एयरक्राफ्ट कैरियर बनाएंगे। जिसे सुनकर चाइना घबरा गया है और भारत जो तीसरा एयरक्राफ्ट कैरियर बना रहा है उसका नाम INS विशाल कहा जा रहा है, जिसको बनाने में कुल खर्च 50,000 करोड़ का आएगा और ये एयरक्राफ्ट कैरियर 50,000 टन का होगा, जिसे 2029 तक तैयार कर लिया जाएगा। आपको मैं बता दूं कि चाइना के पास 3 एयरक्राफ्ट कैरियर है और वहीं भारत के पास 2 है जो भारतीय नेवी में सेवा दे रहे हैं। लेकिन यहाँ भारत तीसरा एयरक्राफ्ट कैरियर बना लेता है तो भारतीय नेवी की ताकत हिंद प्रशांत महासागर में दोगुनी बढ़ जाएगी और भारत चाइना की हरकतों पर लगाम लगा सके। दरअसल भारत का मकसद है कि चाइना की बराबरी में एयरक्राफ्ट कैरियर खड़ा करना ताकि हम चाइना को टक्कर दे सके।